অসমত বলবৎ হব ইউসিসি ইউসিসিক লৈ আজি বৃহৎ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হব আজির কেবিনেটত ইউসিসিক লৈ বৃহৎ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হব আর কেবিনেটর সিদ্ধান্তর পূর্বে সরকারের তরফের পৰা বৃহৎ মন্তব্য করা হৈছে অসমত ইউসিসির প্রয়োজনীয়তা আছে বলে মন্তব্য করেছে আর অতি শীঘ্রে অসমত বলবৎ হবলে গৈ আছে ইউসিসি আমি জানাইছো ডাঙর খবর অসমত কি কি শিথিলতা থাকিব আজি আমি আপনাদের জানাম কারণ অসমত ইউসিসি বলবৎ হব উত্তরাখণ্ডর পাছত অসম দ্বিতীয়খন রাজ্য হব ইউসিসি আর অসমত প্রয়োজন আছে ইউসিসির সরকারের তরফের পৰা মন্তব্য করা হৈছে আজির কেবিনেটত লওয়া হব ইউসিসিক লৈ গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত অসমৰ ক্ষেত্রত এসটির বাবে কিছু শিথিলতা এই আইনত থাকিব বলে কোৱা হৈছে এই ঘোষণা করেছে কেবিনেট মন্ত্রী জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাই অসমত ইউনিফর্ম সিভিল কোডৰ ইঙ্গিত প্রদান করেছে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মায় অসমত এই নতুন আইন বলবৎ হলে আহিব বহু পরিবর্তন পূর্বৰ বহু নিয়ম সলনি হব হালাল তালাক ইদ্দত নিষিদ্ধ হব আর ইতিমধ্যে উত্তরাখণ্ডত ইউসিসি বলবৎ হৈছে ইউসিসির পাছতেই উত্তরাখণ্ডের পাছতেই অসমত ইউসিসি বলবৎ হবলে গৈ আছে আজি ইউসিসিক লৈ বৃহৎ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হব ইউসিসি বলবৎ হলে সকলো ছোৱালীৰ বিবাহৰ বয়স হব 21 বছৰ বিবাহ বিচ্ছেদৰ সমান অধিকাৰ থাকিব পুৰুষ মহিলাৰ লিভ ইন ৰিলেচনত থাকিলে আনুষ্ঠানিকভাৱে জনাব লাগিব আৰক্ষীক আৰু লিভ ইন পঞ্জীয়ন নকৰিলে ছমাহ জেল হব কেতবোৰ নিয়ম কঠোৰ নিয়ম আহিব লিভ ইনত জন্ম হোৱা সন্তানে সম অধিকাৰ লাভ কৰিব বহু বিবাহ বন্ধ হব বহু বিবাহক লৈও বৃহৎ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে বহু বিবাহ বন্ধ হব পতি বা পত্নী জীয়াই থাকিলে দ্বিতীয় বিবাহ কোনেও পাতিব নোৱাৰিব আৰু বিবাহৰ পঞ্জীয়ন সকলোৰে বাবে বাধ্যতামূলক কৰা হ'ব শৰীয়ত আইনমতে বিবাহ নহ'ব মুছলমান লোকৰ এই মুহূৰ্তত ডাঙৰ খবৰ জনাইছোঁ অসমত ইউসিসি আহিব এই কথা চৰকাৰ তৰফৰ পৰা ঘোষণা কৰা হৈছে তিনি তালাক বন্ধ হ'ব আইনী প্ৰক্ৰিয়াৰে সকলোৱে কৰিব লাগিব বিবাহ বিচ্ছেদ আৰু অসমত ইউসিসি বলবৎ হ'লে আজিৰ দিনটোত বৃহৎ ঘোষণা কৰা হৈছে কেবিনেট মন্ত্ৰী জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাই কেবিনেটৰ পূৰ্বে ইউসিসি বলবৎৰ ইংগিত প্ৰদান কৰিছে আৰু কেবিনেটত আজি ইউসিসিক লৈ বৃহৎ সিদ্ধান্ত লোৱা হ'ব অসমত ইউসিসি আহিব উত্তৰাখণ্ডৰ পাছত ইউসিসি বলবৎ হোৱা অসম হ'ব দ্বিতীয়খন ৰাজ্য এই মুহূৰ্তত মন্ত্ৰী জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাই ইউসিসিক লৈ কি কৈছিল সেই মন্তব্য প্ৰথমতে শুনক लागू करा जाएगा लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसा कुछ रिलैक्सेशन रहेगा लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है अभी आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा अभी आज भी कैबिनेट है आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा और मैं आशा रखता हूँ कि यूसीसी का ज़रूरत असम में है और यूसीसी को असम में लागू करा जाएगा लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसा कुछ रिलैक्सेशन रहेगा लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है अभी आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा अभी आज भी कैबिनेट है आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा और मैं आशा रखता हूँ कि यूसीसी का ज़रूरत असम में है और यूसीसी को असम में लागू करा जाएगा लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसा कुछ रिलैक्सेशन रहेगा लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है अभी आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा अभी आज भी कैबिनेट है आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा और मैं आशा रखता हूँ कि यूसीसी का ज़रूरत असम में है और यूसीसी को असम में लागू करा जाएगा लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसा कुछ रिलैक्सेशन रहेगा लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है अभी आज कैबिनेट আৰু আপোনালোকে শুনিছে কেবিনেট মন্ত্ৰী জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাৰ মন্তব্য ইউসিসিক লৈ বৃহৎ মন্তব্য কৰিছে আজি যিহেতু কেবিনেট আছে আৰু কেবিনেটৰ পূৰ্বে চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা মন্তব্য কৰিছে জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাই আৰু আজি ইউসিসিক লৈ বৃহৎ সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হ'ব আজিৰ কেবিনেটত ইউসিসি বলবৎ হ'বনে নাই সিদ্ধান্ত লোৱা হ'ব আৰু ইয়াৰ পূৰ্বে ইউসিসি বলবৎৰ ইংগিত প্ৰদান কৰিছে মন্ত্ৰী জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাই আৰু কেইদিনমান পূৰ্বে মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই অসমত ইউসিসি বলবৎ হ'ব বুলি মন্তব্য কৰিছিল আৰু আজি হয়তো এই সন্দৰ্ভত লোৱা হ'ব বৃহৎ সিদ্ধান্ত অসমত ইউসিসি আহিলে বহু পৰিৱৰ্তন হ'ব পূৰ্বৰ নিয়মৰ সাল সলনি হ'ব এই নতুন আইন যদি বলবৎ হয় ইউনিফৰ্ম চিভিল কোড যদি অসমত বলবৎ হয় তেতিয়াহ'লে কেতবোৰ নিয়ম সলনি হ'ব বিশেষকৈ মুছলমান সমাজত বৃহৎ পৰিৱৰ্তন আহিব আমি ইতিমধ্যে আপোনালোকক জনাইছোঁ মুছলমান সমাজত বৃহৎ পৰিৱৰ্তন আহিব হালাল নিষিদ্ধ হ'ব ইদ্দত নিষিদ্ধ হ'ব বহু বিবাহ বন্ধ হ'ব আৰু এই আজিৰ দিনটোতে ঘোষণা কৰিছে মন্ত্ৰী জয়ন্ত মল্ল বৰুৱাই ইউনিফৰ্ম চিভিল কোড বলবৎৰ ইংগিত প্ৰদান কৰিছে অসমত ইউসিসি বলবৎ হ'লে বিশেষকৈ দহটা পৰিৱৰ্তন আহিব আৰু কি কি দহটা পৰিৱৰ্তন আহিব আমি আপোনালোকক জনাম হালাল নিষিদ্ধ কৰা হ'ব তালাক তিনি তালাক নিষিদ্ধ কৰা হ'ব যদি কোনোবাই তালাক দিব বিচাৰে তেতিয়াহ'লে আইনী প্ৰক্ৰিয়াৰে তালাক দিব লাগিব অন্যথা
जेल लगे ईद निषिद्ध कर इतिम्य उत्तराखंड डि सी सी बलबत् उत्तराखंड डि सी सी बलबतर पाशते कौन राज्य डि सी सी बलबतर दबी उत्थन कर उत्तराखंड जैसे यू सी सी बलबत् तार पाशते मुख्यमंत्री डॉ हिमंत विश्व शर्मा यू सी सी बलबतर एक बृहत् इंगित प्रदान कर आज जी केबिनेट आज केबिनेटर पूर्वे केबिनेट मंत्री जयंत मल्ल बरुवा यू सी सिक लृहत् मंत्य कर आज यू सी सिक लिधान्त ग्रहण कर यू सी सर प्रयोजनता आए मंत्य कर अर्थात यू सी सी लगे एक प्रकार इंगित प्रदान कर मंत्री जयंत मल्ल बरुवा और शीघ्र यू सी सी बलबत् हम यू सी सी हमलेगिया दस परन सको धर्म जिस युवती छाली आसर विवाह बयस एक बसर हम विवाह विच्छेद समान अधिकार थको पुरुष और महिला अर्थात जो विवाह पाशन कहबा विवाह विच्छेद विचार पुरुष और महिला समान विवाह विच्छेद अधिकार थको लिव इन रिलेशन जो क्या आसे लिव इन रिलेशन थे आनुष्ठानिक लगे पितृ मातृ पितृ मातृक लगे आरक्षक लगे जदि आनुष्ठानिक नजना तैयार विपद पड़ारमुखीन आसमुखीन हम पे लिभ इन पंजीयन नक छमाह जेल हम आम डाँगर खबर जो लिभ इन कोबा पंजीयन नक आरक्षक अवगत नक युवक युवत छमाह पर्यत जेल हम एक कठोर आईन आए नतून आईन बलबत् हमें विशेषक मुसलमान समाज बृहत् पर इतिम्य यू सी सिक लोधी नेता विरोधित यू सी सी नागे मंत्य कर यू सी सी सको धर्म विरोधी मंत्य कर तार पाशत यू सी सी बलबत् हम सरकार इंगित प्रदान कर लिभ इन जन्म हवा जो सन्तान जन्म है तैयार लिभ इन जन्म हवा सन्ताने सम अधिकार लाभ बहु विवाह बंध कर पुरुष एगी नारे एबार विवाह पाव पारे स्वामी स्त्री जी थके द्वित विवाह पाव नारू विवाह विच्छेद हर पाशत विवाह पाव पारे आईन उल्लेख आति पत्नी जी थे द्वित विवाह पाव नार अर्थात एने समूह नियम साल सलनी हम विवाह पंजीयन सकोरे बाध्यतमूलक हम पूर्वते जीतने विवाह पंजीयन बाध्यतमूलक ना कि यू सी सी बलबत् हारे विवाह पंजीयन बाध्यतमूलक हम शरियत आईनमते विवाह नहब मुसलमान सकर जी शरियत आईन शरियत आईन एटारे ग्रहणजोग्य नहब शरियत आईनमते विवाह नहब मुसलमान लोकर तलाक नहब शरियत आईनमते जी तीन तलाक बंध हम यू सी सी बलबत् हारे आईनी प्रक्रिया सकुए विवाह विच्छेद लगे और यू सी सिक इतिम्य बदरुद्दीन आजमलर शेरमान आली आमिनुल इस्लामे जिस संख्याघु नेता आसेलो यू सी सी विरोधित यू सी सी सको धर्म विरोधी मंत्य कर आजमले और यू सी सी नागे कैसी क्यों ये सको धर्म विरोधी इस्लाम विरोधी कुरानर विरोधी मंत्य कर विरोधी मंत्य कर आज दिन बृहत् मंत्य कर मंत्री जयंत मल्ल बरुवा जी आज केबिनेट आज आज केबिनेट यू सी सिक बृहत् सिद्धांत ग्रहण कर हम पे शीघ्र यू सी सी अहार इंगित प्रदान कर यू सी सी बलबत् हमें केटबूर नियम साल सलनी हम बृहत् साल सलनी हम नतून आईन आूनिफर्म सिविल कोड इतिम्य उत्तराखंड बलबत् जो यूनिफर्म सिविल कोड बलबत् एस टिर किसु शिथिलता थको अर्थात जो शिथिलता दिया है तेतिया एस टी शिथिलता दिया हम जानसे कि बाकी सकर क्या शिथिलता नाथे और केबिनेटर पूर्वे एक बृहत् घोषणा कर मंत्री जयंत मल्ल बरुवा यूनिफर्म सिविल कोडर प्रयोजनता आए मंत्य कर एक प्रकार यू सी सी बलबत् इंगित प्रदान कर सरकार आम डाँगर खबर यह नतून आईन बलबत् हमें केटबूर परन बृहत् परन हालाल निषिद्ध हम तलाक निषिद्ध हम ईद्दत निषिद्ध हम और शरियत आईनमते विवाह नहब विवाह विच्छेद नहब अर्थात शरियत आईन एटा ग्रहणजोग्य नहब और इतिम्य उत्तराखंड यू सी सी बलबतर पाशते जो शीघ्र यू सी सी बलबत् है तैयार हम द्वित राज्य और आज यू सी सिक यू सी सी बलबतक लृहत् सिद्धांत ग्रहण कर मात्र कईटाम घंटार भर सिद्धांत ला हम और इतिम्य सरकार इंगिते दी यू सी सी प्रयोजनता आज यू सी सी बलबत् हम कि कैसी मंत्री जयंत मल्ल बरुवा मंत्य पुनर आगे होगा और मैं आशा रखता हूँ यूसीसी का जरूरत असम में है और यूसीसी को असम में लागू करा जाएगा लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसे कुछ रिलैक्सेशन रहेगा लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है अभी आज कैबिनेट में यह डिस्कशन होगा अभी आज भी कैबिनेट है
आज कैबिनेट में ये डिस्कशन होगा और मैं आशा रखता हूँ कि यूसीसी का जरूरत असम में है और यूसीसी को असम में लागू करा जाएगा, लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा, जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसा कुछ रिलैक्सेशन रहेगा, लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है। अभी आज कैबिनेट में ये डिस्कशन होगा, अभी आज भी कैबिनेट है, आज कैबिनेट में ये डिस्कशन होगा और मैं आशा रखता हूँ कि यूसीसी का जरूरत असम में है और यूसीसी को असम में लागू करा जाएगा, लेकिन उसका कुछ रिलैक्सेशन रहेगा, जैसे ट्राइबल लोगों का रिलैक्सेशन ऐसा कुछ रिलैक्सेशन रहेगा, लेकिन यूसीसी आने का पर्याय में है अभी।